इस चैनल पे दिखाई गई जो भी चीज़ अगर आप ख़रीदना चाहते हो तो आप खुद ओनर से डिटेल्स कंफर्म करो या खुद वहाँ जाके ख़रीदो। अगर आप ऐसा नहीं करते हो आगे जो भी होगा उसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू DMPSC। तो गाइस, आज आप लोगों के लिए लाए हैं मुस्तफ़ा मेवात गोट फार्म की तरफ से। ये आप लोगों का मनपसंद हिरन छाप, जो कि बर्बरी भी बोलते हैं और शॉर्ट हाइट गोट्स भी इनको कहा जाता है। ये बकरों का लॉट बहुत ही यूनिक कलर्स जो रहता है इनका, ये है ब्राउन एंड वाइट में, जो कि प्योर ब्लड लाइन के रहते हैं। तो ये जो है ख़ास तौर पे इन लोग को पालने के लिए लिया जाता है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देते हैं फ्यूचर में, और रेट भी इनका बहुत अच्छा मिल जाता है फ्यूचर में जब हम इन्हें रीसेल करते हैं। तो गाइस, पहले तो मैं फार्म पे आ जाता हूँ। तो ये मुस्तफ़ा मेवात गोट फार्म हरियाणा में है। फिरोज़पुर ज़िक्रा से 7 किलोमीटर अंदर एक गांव है, उधर इनका ये गोट फार्म लोकेटेड है। ऑल ओवर इंडिया ये डिलीवर करते हैं। पिछले 25 सालों से ये डील कर रहे हैं सेम चीज़ में, यही बकरों का कारोबार करते रहते हैं, उस बकरे लाते हैं, सेल करते हैं, और अल्लाह के करम से बहुत ही अच्छा चला है। आप लोगों का ऐसा ही सपोर्ट रहा तो और भी आगे चलते रहेगा। तो गाइज़, आपके सामने अभी आप जो देख रहे हैं ये बर्बरी बकरों का लॉट है, जो कि इन्हें बहुत ही अच्छी क्वालिटी में देखा जा सकता है। फ्यूचर में अगर आपको लेना है पालने के लिए या तो फिर रीसेलिंग के लिए, तो आप इनके पास से ले सकते हैं। हर तरह की ब्रीड में डील करते हैं, कट्टू बकरों से लेके शिरोई, गुजरी, बीटल, हर तरह की नस्ल में डील करते हैं। तो जो भी कोई इंटरेस्टेड है, दिए गए नंबर्स पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकता है। तो गाइस, चलो इनके फार्म के बारे में तो आपको सब कुछ बता दिया हूँ। तो ये जो है ये इनका होलसेल रेट है। अगर आप 25 बकरे और उसके ऊपर लेते हैं तो ही आपको ये बकरे मिल जाएंगे। जो रेट है मैं बता रहा हूँ उस पर 300 रुपीज़ पर केजी का रेट लगाए हैं इन्होंने। 300 रुपीज़ में सिर्फ जगह का रेट है। अगर आपको जगह पे से लेना है तो 300 रुपीज़ का रेट लगाए हैं। ऐसा अगर आपको ट्रांसपोर्टेशन अलग से, इनकी गाड़ी जो है ये निकलती है, ये बिल बिल सब दे देते हैं आप लोगों को। अगर चाहिए तो बिल की फ़ोटोज़ भी मंगवा सकते हैं उनके पास से। जब माल निकलता है बिल के साथ निकलता है, ताकि रास्ते में कोई कुछ पकड़े नहीं। उधर ट्रांसपोर्टिंग एजेंट्स रहते हैं जो बकरे इधर से उधर लेके जाते हैं। तो जो भी कोई इंटरेस्टेड है ये बर्बरे लेने में, तो दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकता है। मुस्तफ़ा मेवात गोट फार्म के पास बकरे अवेलेबल है। मुस्तफ़ा भाई बहुत सालों से बिज़नेस कर रहे हैं अपने चैनल पे। इससे पहले बहुत वीडियोस भी लगा दिया हूँ मैंने इनके। तो गाइस, जो भी कोई है आप सब कुछ देखना, परखना और फिर लेना। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है इनके पास। 300 रुपीज़ जो होलसेल का रेट है वो आपको मिलने वाला है। क्वालिटी है आपके सामने ही है, जो चीज़ दिखाएंगे वही चीज़ भेजेंगे, जैसा उनका हर बार का रहता है। और जो भी कोई इंटरेस्टेड है, दिए गए नंबर्स पे कॉल लगाओ, व्हाट्सअप मत लगाओ, ज़्यादातर कॉल पे ही डीलिंग कर देना। बाकी सब डिटेल्स आप व्हाट्सअप पे ले सकते हैं इनके पास से। तो 25 बकरे और ऊपर ले गए तो ही आपको ये रेट लगेगा। सिंगल डबल ये सेल नहीं करते, तो सिंगल डबल वाले कॉल ना करें। तो गाइज़, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आने वाले समय में और भी वीडियोज़ आएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफ़िज़। आ जा अंदर, रुक जा।